हज़ार बार मैंने बताया है कि ये बलिनो का कार्ड है और ये हाई पावर फैक्टर के अंदर कार्ड है। आज मैं आपको ना लो पावर फैक्टर और हाई पावर फैक्टर का जो है ना इसकी पहचान बता देता हूँ। देखें, रिमोट से जज नहीं होता, कार्ड की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि कार्ड की क्वालिटी किस टाइप की है। ठीक है, ये आप देखें, ये कार्ड है, ये बलिनो मोटर का कार्ड है AC/DC। ठीक हो गया। और ये IR का कार्ड है। आजकल मार्केट के अंदर IR कार्ड के भी हाई पावर फैक्टर कार्ड मिल रहे हैं, इसके अलावा लो पावर फैक्टर के भी मिल रहे हैं। जो हाई पावर फैक्टर का कार्ड होता है ना, उसकी एक ही पहचान होती है, इसके ऊपर रिले वगैरह नहीं होती। जिस कार्ड के ऊपर रिले होगी वो हाई पावर फैक्टर का कार्ड नहीं होगा। हज़ार बार मैंने बता दिया है, पता नहीं आपका माइंड है, वीडियो देखते नहीं, उठा फ़ोन मारते हो, पता आपको किसी चीज़ का होता नहीं, फिर बोलते हो कि यार आप नाराज़ होते हो, गलत बात करते हो। जब चीज़ समझा दें तो समझ जाए ना। ये हाई पावर फैक्टर की पहचान ये है कि लो पावर फैक्टर में रिले होती है, हाई पावर फैक्टर में रिले नहीं होती। अगर इसके बावजूद भी अगर कोई बोले कि हाई पावर फैक्टर में भी रिले होती है तो समझ लें कि भाई अल्लाह ही मालिक है आपका।